1965 में इंडो पाक युद्ध में पाकिस्तान ने 1 मिनट में 5 इंडियन एयरक्राफ्ट मार गिराने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। कैसा लगा मेरा मजाक? ये मजाक में नहीं, 1965 से पाकिस्तान एयरफोर्स करती आ रही है पाकिस्तानियों के साथ, और इसी दावे का विरोध भी उन्हीं के अधिकारियों ने किया। ये भगवान क्या जुल्म है। तो क्या सच्ची में ऐसा हुआ था? लेट्स नो। दोस्तों, पाकिस्तान का यह दावा वैसा ही है जैसा ये कहते हैं कि इंडिया से 4 युद्ध पाकिस्तान जीत चुका है, क्योंकि इन दोनों दावों को दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान नहीं मानते हैं। बात करें विश्व रिकॉर्ड की, तो इस रिकॉर्ड को पाकिस्तान सेना साबित नहीं कर पाई है, क्योंकि पाकिस्तानियों को 2 ही जहाज के मलबे मिले थे, बाकी 3 एयरक्राफ्ट का टुकड़ा भी प्राप्त नहीं हुआ। और यदि दुनिया के बेहतरीन पायलट की माने तो 5th जनरेशन के फाइटर जेट से 1 मिनट में 5 एयरक्राफ्ट को मारना बिल्कुल ही नामुमकिन है, बल्कि उस टाइम तो 3rd जनरेशन के फाइटर प्लेन थे। और आखिर में इस रिकॉर्ड को 1965 युद्ध में शामिल PAF के पायलट सज्जाद हैदर ने अपनी लिखी हुई बुक में पूरी तरह फर्जी बताया है।